नमस्कार। फौजी बाबा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप तंत्र मंत्र टोटके और पूजन विधियों से संबंधित वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के बगल में बेल के आइकन को दबाएं सबसे पहले हमारा वीडियो देखने के लिए। आज का वीडियो उन पुरुषों, महिलाओं एवं बच्चों के लिए है जिनको बार बार पर खांसी हो जाती है और उन्हें बार बार दवाई खानी पड़ती है, लेकिन कुछ दिनों बाद फिर दोबारा से खांसी हो जाती है। अगर आप लोगों की भी ऐसी कोई समस्या है, आपके परिवार में ऐसा कोई सदस्य है जिसको बार बार खांसी हो जाती है और दवाइयों से भी लाभ नहीं होता है, तो आप ये वीडियो पूरा देखिए। मैं आपको इसके बारे में बताऊं इससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और संबंधियों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है faujibawa@gmail.com। तो आइए शुरू करते हैं खांसी निवारण की ये विधि। यदि कोई खांसी रोग से पीड़ित हो और दवाइयों से लाभ नहीं हो रहा हो तो ऐसी परिस्थितियों में सफ़ेद कपड़ा, एक नया सफ़ेद कपड़ा लें, उस पर कौवे की बीट सफ़ेद सूत में लपेट करके रोगी के गले में पहना दें। पुरानी से पुरानी खांसी कुछ ही दिनों में पूरी तरीके से सही हो जाएगी और ऐसे व्यक्ति को पुनः बार बार खांसी की संबंधित कोई बीमारी नहीं होगी। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आप एक नया सफ़ेद कपड़ा लें जिसमें आपको कौवे की बीट को बांध करके उस व्यक्ति के गले में उसको ताबीज़ या लॉकेट की तरह पहना के रखना है और उस व्यक्ति को आगे पुनः भविष्य में कभी खांसी नहीं होगी और अगर कितनी भी पुरानी खांसी हो वह पूरी तरीके से सही हो जाएगी। अगर आपका इस वीडियो से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है faujibawa@gmail.com। धन्यवाद।